जय हिंद डियर स्टूडेंट्स, वेलकम अगेन टू लाइव क्लास ऑफ जियोग्राफी। डियर स्टूडेंट्स, वी आर गोइंग टू स्टार्ट अ न्यू चैप्टर, दैट इज चैप्टर नंबर 5 एंड द नेम ऑफ द चैप्टर इज एग्रीकल्चर। एग्रीकल्चर द फर्स्ट इकोनॉमिक एक्टिविटीज ऑफ द वर्ल्ड। सो आई होप एवरीवन इज हैविंग बुक। So please open chapter number 5, agriculture, and let's start this chapter. So dear students, now I am going to start the chapter agriculture, which is chapter number 5. Dear student, agriculture is one of the most important economic activities in the world. Abhi bhi world ka sabse important economic activities hai agriculture. And you know, the different economic activities performed by human beings are broadly grouped into 3 types. Means on the basis of economic activities, it is divided into 3: primary activities, secondary activities, and tertiary activities. Just keep it in your mind, apne dimag mein rakh lo, that sectors are divided on the basis of economic activities are primary activities, secondary activities, and tertiary activities. Now the question is, what is primary activity, what is secondary activity, and what is tertiary activity? So students, first of all, what is primary activity? So primary activities are those activities when we mainly dependent on natural resources. जब हम natural resources पर mainly dependent होते हैं तो वो जो activities है they come under primary activities. The primary activities include the extraction of raw materials from earth's surface. जब अर्थ के सरफेस से रॉ मटेरियल एक्सट्रैक्ट करते हैं तो दैट इज द वर्क ऑफ प्राइमरी एक्टिविटी। एंड द मेन प्राइमरी एक्टिविटीज आर हंटिंग, फूड गैदरिंग, पेस्टोरलिज्म, फिशिंग, फॉरेस्ट्री, माइनिंग एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट एग्रीकल्चर। These are the activity of primary activity: hunting, food gathering, pastoralism, fishing, forestry, mining, and agriculture. Dear student, agriculture is the main example of primary activities, or we can say primary sector. That why this sector is also known as agriculture and related sector. And you know, these economic activities are very important. ये बहुत important term है बेटा, primary activities, primary secondary activities, tertiary activities, that you will read in class 9 and even 10 also. So just keep it in your mind. Primary activities include hunting, food gathering, pastoralism, fishing, forestry, mining, and agriculture. And agriculture is main example of primary activities. Now come to secondary activities. Dear students, when natural resources are converted into some other useful commodity, then
दोज आर द वर्क ऑफ सेकेंडरी सेक्टर और सेकेंडरी एक्टिविटीज व्हेन नेचुरल रिसोर्सेज आर कन्वर्टेड इनटू यूजफुल कॉमोडिटीज. सो द सेकेंडरी एक्टिविटीज इंक्लूड द प्रोसेसिंग ऑफ रॉ मटेरियल्स एंड कन्वर्टिंग देम इनटू फिनिश्ड गुड्स ऑफ हायर वैल्यू. एंड यू नो द कन्वर्जन ऑफ रॉ मटेरियल टू फिनिश्ड गुड्स आर डन mainly in industries or factories. That's why these sector or these activities are also known as industrial sector. And the main secondary activities are industries such as making steel from iron ore or weaving cloth. I'm giving you some more example like sugar from sugar cane. So where it is processed in industries. So that is the work of secondary activity. So the main secondary activities are industries such as making steel from iron ore and weaving cloth. Now the third one is tertiary activities. Dear students, for the promotion of primary activities and secondary activities, many services are required. Haan na? Services like transport, services like trade, education, banking, insurance, advertising. So, the tertiary activities include all type of services which support the primary and secondary activities. And the main example of tertiary activities are transport, trade, education, banking, insurance, and advertising. So, economic activities are divided into three: primary activities, secondary activities, and tertiary activities. Primary activities like mining, agriculture, hunting, fishing, those are the example of primary activities. Then secondary activities, all type of industrial work like steel from iron ore, weaving cloth, sugar from sugar cane, these are the example of secondary activities. And all type of services which support the primary and secondary activities, they are tertiary activities, and examples are transport, trade, education, banking, insurance, and advertising. Then, dear students, agriculture is a primary activity and closely related to the natural environment. Agriculture jo hai, wo primary activity hai, jo ki natural environment se closely related hai. और पता है ये टर्म एग्रीकल्चर कहां से आया? तो द टर्म एग्रीकल्चर हैज बीन डिराइव्ड फ्रॉम द लैटिन वर्ड एगर. एगर मीनिंग सॉयल एंड कल्चर दैट आल्सो मींस कल्टीवेशन. तो हाउ वी कैन डिफाइन एग्रीकल्चर, हम एग्रीकल्चर को कैसे डिफाइन कर सकते हैं? सो एग्रीकल्चर इज डिफाइंड एज द आर्ट and science of cultivating the soil and raising crops and livestock. ठीक है? How we can define agriculture? So agriculture is defined as the art and science of cultivating the soil and raising crops and livestock. That is agriculture. And as I explained that it is a primary activity which is closely related to the natural environment. And the chapter is related to agriculture. After that, dear students, it is still not known when agriculture actually started. देखो अभी तक ये बिल्कुल clear नहीं कि actually agriculture कब start हुआ earth पे. आपको पता है ना, the primitive man,
they were food gatherers. But when agriculture was invented, it helped them to lead a settled life. देखो जो पहले primitive men थे वो food gatherers थे, वो वहीं रुकते थे जहां पे food available होता था, और जब food वहां का food sources खत्म हो गए तो वो कहीं और चले जाते थे. तो वो food gatherers थे और nomaders थे, वो एक जगह से दूसरे जगह, दूसरे से तीसरे जगह, ऐसे वो मूव करते थे. बट वेन एग्रीकल्चर वॉज इन्वेंटेड, जब एग्रीकल्चर स्टार्ट हो गया, इन्वेंट हो गया, इट हेल्प देम टू लीड अ सेटल्ड लाइफ, तब वो एक जगह पे सेटल हो गए. सो एट प्रेजेंट थ्रू वी आर लिविंग इन द इंडस्ट्रियल एज, यू नो देखिए आज का एज इंडस्ट्रियल एज है, देन ऑल्सो मोर देन हाफ ऑफ द वर्ल्ड पॉपुलेशन, आज भी वर्ल्ड की हाफ से ज्यादा पॉपुलेशन वो डायरेक्टली या इनडायरेक्टली वो एग्रीकल्चर से इंगेज है. कितना इंपॉर्टेंट इकोनॉमिक एक्टिविटी है कि इवन वी आर लिविंग इन इंडस्ट्रियल एज, देन ऑल्सो हाफ ऑफ द वर्ल्ड पॉपुलेशन इज डायरेक्टली और इनडायरेक्टली इंगेज्ड इन एग्रीकल्चर. और अगर इंडिया की बात करें तो अबाउट 75% ऑफ इंडियाज टोटल पॉपुलेशन इज स्टिल डिपेंडेंट ऑन एग्रीकल्चर. बहुत बड़ा जो पोर्शन है, बहुत बड़ा जो प्रोपोर्शन है इंडिया के पॉपुलेशन का, वो आज मोर देन 75% वो डायरेक्टली या इनडायरेक्टली एग्रीकल्चर पे डिपेंडेंट हैं. और इसीलिए इंडिया इज अ agricultural country. The main occupation of India is farming. आज भी इंडिया का जो main occupation है वो farming है. तो देखा कि agriculture कितना important है पूरी दुनिया के लिए और इंडिया के लिए. After that, with the spread of agriculture as a global activity, जब एग्रीकल्चर पूरी दुनिया में फैला तो बहुत सारे प्रोग्रेस हुए इन एवरी एस्पेक्ट ऑफ क्रॉप प्रोडक्शन. क्रॉप प्रोडक्शन के जितने भी एस्पेक्ट हैं, लाइक प्लगिंग, सोइंग, इरिगेशन, वीडिंग एंड हार्वेस्टिंग, इन सब में बहुत ज्यादा प्रोग्रेस हुआ, बहुत ज्यादा डेवलपमेंट हुआ. Human beings have also developed various means and techniques to increase agricultural production. Human beings ne bahut sare technique naye naye jo hai unhone develop kar liya jinse agricultural production zyada se zyada ho. Kyon? Kyunki population lagatar grow kar raha tha aur food ki demand jo hai wo bhi bahut tezi se badh rahi thi. To bahut zaruri tha ki agricultural production bhi usi phase mein tezi se badhe. तो दे हैव डेवलप्ड न्यू टेक्निक्स, वेरियस मींस टू इंक्रीज एग्रीकल्चरल प्रोडक्शन. सो डियर स्टूडेंट्स, टू इन द इंट्रोडक्शन ऑफ फार्म मशीनरी हेल्प्ड टू इंक्रीज फार्म प्रोडक्शन एंड ब्रॉट मोर एरिया अंडर कल्टीवेशन. क्या हुआ, नए नए फार्म मशीनरी इंट्रोड्यूस हुई. फार्म मशीनरी वो मशीन जो कल्टीवेशन के काम आते हैं. तो नए नए मशीनरी का इंट्रोडक्शन हुआ और इट इंक्रीज फार्म प्रोडक्शन एंड ब्रॉट मोर एरिया अंडर कल्टीवेशन. और पता है कि एग्रीकल्चर केवल ह्यूमन बींग्स और एनिमल्स को ही फूड प्रोवाइड नहीं करते, बट इट इज ऑल्सो मेन सोर्स ऑफ रॉ मटेरियल्स फॉर इंडस्ट्रीज. बहुत सारे इंडस्ट्रीज को रॉ मटेरियल प्रोवाइड करता है. फॉर एग्जाम्पल टेक्सटाइल इंडस्ट्री, रॉ मटेरियल्स कम्स फ्रॉम एग्रीकल्चर सेक्टर. सुगर एंड ऑयल, दीज आर द इंडस्ट्रीज विच गेट दियर रॉ मटेरियल फ्रॉम एग्रीकल्चर. और एग्रीकल्चर केवल रॉ मटेरियल प्रोड्यूस नहीं करता, ये बहुत बड़ा कंज्यूमर भी है. It also acts as a consumer of industrial products. क्या क्या consume करता है, like farm machinery. बहुत सारे industries जो machine बनाते हैं farm का, वो कहाँ use होता है, agriculture में use होता है. Fertilizers, pesticides, इसका consumer कौन है, consumer is agriculture.
तो दैट इज वेरी क्लियर दैट प्रॉस्पेरिटी ऑफ इंडस्ट्रियल सेक्टर डिपेंड्स अपॉन एग्रीकल्चरल प्रॉस्पेरिटी। आपका जो इंडस्ट्रियल सेक्टर है वो प्रॉस्पर तभी होगा जब आपका एग्रीकल्चर प्रॉस्पर होगा। अगर एग्रीकल्चर प्रॉस्पर होगा तो वो बहुत सारा रॉ मटेरियल प्रोवाइड करेगा, और अगर एग्रीकल्चर प्रॉस्पर होगा तो वो बहुत सारे मटेरियल्स को, प्रोडक्ट को यूज करेगा। तो दैट इज इंटरडिपेंडेंट। देन स्टूडेंट, नाउ द क्वेश्चन इज कि वो कौन कौन से फैक्टर हैं जो एग्रीकल्चर को इन्फ्लुएंस करते हैं, फैक्टर्स इन्फ्लुएंसिंग एग्रीकल्चर। सो द मेथड्स ऑफ फार्मिंग, टाइप्स ऑफ क्रॉप्स ग्रोन एंड द अमाउंट ऑफ प्रोडक्शन वेरी प्लेस टू प्लेस। कौन सा फार्मिंग मेथड यूज हो रहा है, किस तरह का क्रॉप्स ग्रो कर रहा है और प्रोडक्शन का अमाउंट क्या है, ये अलग अलग प्लेस पर अलग अलग है। ऐसा क्यों होता है? बिकॉज ऑफ चेंजिंग ऑफ एनवायरमेंटल कंडीशंस, सम ऑफ द फिजिकल एंड इकोनॉमिक फैक्टर्स विच ग्रेटली इंफ्लुएंस एग्रीकल्चर आर। वो सारे फिजिकल और इकोनॉमिकल फैक्टर्स जो एग्रीकल्चर को इन्फ्लुएंस करते हैं, देखो वो कौन कौन से हैं। रिलीफ, सबसे पहले हम लोग बात करते हैं रिलीफ की। सो डियर स्टूडेंट्स, द लैंड ऑन विच क्रॉप्स आर ग्रोन इज नोन एज अरेबल लैंड। ये अपने दिमाग में आज से बैठा लो, वो लैंड जिसपे क्रॉप्स ग्रोन होता है, जिसपे कल्टिवेशन होता है, दैट इज नोन एज अरेबल लैंड। एंड द लो लैंड सच एज रिवर बेसिन्स, फ्लड प्लेन्स एंड डेल्टाज आर सुटेबल फॉर ग्रोथ एंड डेवलपमेंट ऑफ एग्रीकल्चर देन द हाईलैंड्स। जितने भी लोलैंड्स हैं, चाहे वो रिवर बेसिन हो, फ्लड प्लेन्स हो, डेल्टाज हो, ये ज्यादा सुटेबल हैं एग्रीकल्चर के डेवलपमेंट और ग्रोथ के लिए देन हाईलैंड्स। क्यों? इन द लोलैंड्स डेंस पॉपुलेशन नॉट ओनली प्रोवाइड्स एडिकेट एंड चीप लेबर। देखो जहां पर लोलैंड्स है वहां पर पॉपुलेशन बहुत ज्यादा है, डेंस है, तो वो केवल एडिकेट और चीप लेबर प्रोवाइड नहीं करते बल्कि बहुत सारे फैसिलिटीज अवेलेबल कराते हैं। लेकिन अगर हाईलैंड्स की बात करें, अगर हिली एरियाज की बात करें, तो वहां पे सॉयल इरोजन इज रैपिड। इन हिली एरियाज सॉयल इरोजन इज रैपिड। मोर ओवर फार्म मशीनरी कैन नॉट बी यूज्ड एंड द मींस ऑफ ट्रांसपोर्ट आर लिमिटेड। अगर हाईलैंड्स की बात करें, हिली एरियाज की बात करें, तो वहां पे बहुत सारे फार्म मशीनरी जो है वर्क नहीं कर सकते, यहां बहुत सारे ट्रांसपोर्ट अवेलेबल नहीं हो सकते। दैट्स व्हाई लो लैंड्स पे एग्रीकल्चर का ज्यादा ग्रोथ और डेवलपमेंट हुआ। एक है क्लाइमेटिक कंडीशन, हॉट एंड ह्यूमिड क्लाइमेट फेवर एग्रीकल्चर। देखो अगर क्लाइमेट हॉट है और ह्यूमिड है तो ये एग्रीकल्चर को बहुत फेवर करता है। सो कल्टीवेशन इज पॉसिबल ऑलमोस्ट थ्रू आउट द ईयर इन द इक्वेटोरियल एंड ट्रॉपिकल रीजन्स। अर्थ का जो इक्वेटोरियल और ट्रॉपिकल रीजन्स है वहां पर पूरे साल कल्टीवेशन होता रहता है। क्यों? क्योंकि इन एरियाज में जो क्लाइमेट है वो हॉट और ह्यूमिड है। इन द विंटर सीजन एंड इन द कोल्ड रीजन्स, हम विंटर सीजन की बात कर रहे हैं या कोल्ड रीजन्स की बात कर रहे हैं, जहां पे टेम्परेचर बहुत कम होता है, एंड दैट इज नॉट फिट और सुटेबल फॉर प्लांट ग्रोथ। यू नो द मॉइस्चर रिक्वायरमेंट फॉर क्रॉप्स इज आल्सो इसेंशियल फॉर द कल्टीवेशन। मॉइस्चर बहुत जरूरी है कल्टीवेशन के लिए, क्रॉप के लिए। इट वेरीज अकॉर्डिंग टू टेम्परेचर, और ये टेम्परेचर के हिसाब से वेरी करता है। मोर मॉइस्चर इज नीडेड इन द ट्रॉपिकल एरियाज देन इन द टेम्परेट एरियाज। जो ट्रॉपिकल एरियाज हैं वहां पर ज्यादा मॉइस्चर की जरूरत है टेम्परेट एरियाज की अपेक्षा। एंड अगर इवन फॉर द सेम क्रॉप, तो वी कैन से दिस, इट इज डिफिकल्ट टू ग्रो क्रॉप्स इन ड्राई एरियाज विदाउट इरीगेशन। बिना इरीगेशन के ड्राई एरियाज में क्रॉप ग्रो कराना बहुत मुश्किल है। नाउ द थर्ड इज सॉयल।
As you know that soil is very important. It not only supports the plant, but also acts as a medium to supply moisture and nutrients to the plant. Soil जो है ये केवल plant को support नहीं करता, बल्कि एक medium है जिससे वो moisture और nutrients supply करता है plant को. Porous soil is soft and can be tilled easily. जो porous soil होते हैं वो soft होते हैं और easily tilled हो सकते हैं. जबकि clay soil has high moisture retentive capacity. Clay soil में जो moisture retain करने की capacity वो बहुत ज्यादा होती है. Alluvial soil, we can say most fertile soil is alluvial soil. So the soil which has a variety of chemicals in it is suitable for the production of variety of crops. Soil जिसमें कई तरह के chemicals हैं वो अलग अलग crops के या variety of crops के production के लिए suitable है. However, the fertility of the soil reduces with continuous cultivation. अगर आप किसी soil पे लगातार cultivation करते चले जाएंगे तो जो soil की fertility है वो reduce करती चली जाएगी. तो it is very necessary to maintain the fertility of the soil. इसलिए fertility of the soil को maintain करना बहुत जरूरी है. That is very important. अब बात करें, ये तो physical factors थे. Now economic factors. The economic factor includes the availability of farm inputs, adequate and cheap labor, transport facilities, markets and loans for the farmers. अगर economic factors की बात करें तो availability of farm inputs, कितने farm inputs available हैं, labor cheap और adequate है कि नहीं, what is the condition of transport facility, markets and loans for the farmers. The main farm inputs are, अब किस तरह के farm inputs की जरूरत होती है, they are seeds, fertilizers, machinery and labor. Other important factors are the system of land tenure. Land tenure का system क्या है, land use का system क्या है, availability of machinery, किस तरह के machine available हैं, गवर्नमेंट पॉलिसीज क्या है, एंड द लेवल ऑफ साइंटिफिक एंड टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट, और उस एरिया का साइंटिफिक और टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट किस लेवल का है. ये सारे इकोनॉमिक फैक्टर्स हैं जो बहुत ज्यादा इंफ्लुएंस करते हैं एग्रीकल्चर को. डियर स्टूडेंट्स, द नेक्स्ट सेगमेंट है विच वी आर गोइंग टू टॉक, दैट इज टाइप्स ऑफ फार्मिंग. कितने तरह के फार्मिंग यूज होते हैं, ठीक है ना. तो लेट्स स्टार्ट. देखो, ड्यू टू वेरिएबल एनवायरमेंटल कंडीशंस इन द वर्ल्ड, दुनिया में जो एनवायरमेंटल कंडीशंस है वो बहुत अलग अलग है, वेरियस टाइप्स ऑफ फार्मिंग हैव डेवलप्ड. तो वहां के एनवायरमेंटल कंडीशन के हिसाब से अलग अलग तरह का फार्मिंग डेवलप हुआ है, अलग अलग फार्मिंग टेक्निक्स डेवलप हुआ है. So the different types of farming may also be modified due to changing geographical conditions or historical background. तो जो types of farming वो use कर रहे हैं वो बदल भी सकता है geographical conditions के change होने की वजह से और historical background की वजह से. तो on the basis of geographical conditions, demand of the products and labor, level of technology, farming can be classified into following many ways. देखो, geographical conditions के basis पर, product के demand के basis पर, labor और level of technology के basis पर, farming जो है वो classify है कई types में. तो उसमें सबसे पहला जो है, that is subsistence farming. क्या है सबसिस्टेंस फार्मिंग, व्हाट इज सबसिस्टेंस फार्मिंग. सो सबसिस्टेंस फार्मिंग इज मेनली प्रैक्टिस्ड टू मीट द नीड्स ऑफ द फार्मर्स फैमिली. बहुत ध्यान से मेरी बात सुनना, वी आर टॉकिंग अबाउट सबसिस्टेंस फार्मिंग. सबसिस्टेंस फार्मिंग कहां होती है, तो दैट इज मेनली प्रैक्टिस्ड टू मीट द नीड्स ऑफ द फार्मर्स फैमिली. फार्मर की फैमिली के अपने नीड के लिए,
अपने कंजम्पशन के लिए इस तरह की फार्मिंग प्रैक्टिस में है. इन दिस टाइप ऑफ फार्मिंग द फार्मर यूजेज प्रिमिटिव मेथड्स टू प्रोड्यूस अ वैरायटी ऑफ क्रॉप्स. फार्मर क्या करता है, प्रिमिटिव मेथड यूज करता है अलग अलग तरह के क्रॉप को प्रोड्यूस करने के लिए. ही डज नॉट लुक इनटू द सुटेबिलिटी ऑफ द सॉयल फॉर द कल्टीवेशन ऑफ दोज क्रॉप्स. वो ये नहीं देखता कि उसका सॉयल किस क्रॉप को के लिए सुटेबल है. वो अपने नीड के हिसाब से क्रॉप्स को ग्रोन कराता है. अब लेबर कहां से आते हैं, सो द लेबर इज प्रोवाइडेड बाय द मेंबर्स ऑफ द फार्मर्स फैमिली. क्योंकि वो खुद के कंजम्पशन के लिए करते हैं तो जो लेबर है वो फार्मर की फैमिली के लिए लोग होते हैं. ऑल टाइप्स ऑफ मैन्योर एंड अ लिटिल ऑफ केमिकल फर्टिलाइजर्स आर यूज्ड. वो सभी तरह के मैन्योर यूज करते हैं और बहुत लिटिल अमाउंट में केमिकल फर्टिलाइजर्स यूज करते हैं. और इसका रिजल्ट क्या है कि प्रोडक्शन इज जनरली लो. उनका प्रोडक्शन जो है वो कम होता है. और दैट्स व्हाई दैट इज द रीजन फार्मर्स आर पुअर एंड देयर स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग इज लो. इसलिए वो फार्मर्स क्या होते हैं, वो पुअर होते हैं और उनका जो लिविंग स्टैंडर्ड है वो लो होता है. तो दैट इज सब्सिस्टेंस फार्मिंग. सो डियर स्टूडेंट्स, आज हम लोग ने मेनली जो पढ़ा दैट वॉज अबाउट एग्रीकल्चर. देन वी डिस्कस्ड अबाउट इकोनॉमिक एक्टिविटीज. दैट वॉज प्राइमरी एक्टिविटीज, सेकेंडरी एक्टिविटीज एंड टर्शियरी एक्टिविटीज. After that, we discussed about factors influencing agriculture, physical factors and economic factors. And then we started types of farming. और types of farming में आज हम लोगों ने subsistence farming के बारे में जाना. There are many more types of farming जो कि हम next class में discuss करेंगे. Till then, it is my humble request to all my students that please read these topics carefully. Till then, have a nice day. Thank you.